हेलो फ्रेंड, मैं आज आप सबको बताने वाला हूँ IRCTC की वेबसाइट से टिकट की PDF कैसे डाउनलोड करें। सबसे पहले गूगल को ओपन करना है। गूगल को ओपन करने के बाद IRCTC सर्च करना है। IRCTC सर्च करने के बाद फर्स्ट पेज पर आपको क्लिक करना है। फर्स्ट पेज पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर के साइड 3 डॉट दिखेंगे। 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको डेस्कटॉप साइड ले लेना है। डेस्कटॉप साइड लेने के बाद आपको थोड़ा जूम करना है। जूम करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करना है नीचे की ओर। आपको ऊपर 4 लाइन दिखेंगी। यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है अपनी आईडी। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। जिस आईडी से आपने टिकट बुक की है उसी आईडी का यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे। यूज़र नेम और पासवर्ड डालने के बाद आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। आपको वहाँ पर कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद आपको ऊपर 4 लाइन दिखेंगी। 4 लाइन पे आप क्लिक करेंगे। 4 लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको माय अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। माय अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो माय ट्रांजेक्शन का ऑप्शन आएगा। माय ट्रांजेक्शन पे जाने के बाद बुक टिकट हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे। कुछ इस तरह इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको प्रिंट का आइकन दिख रहा है। आपको इस प्रिंट के आइकन पर क्लिक करना है। प्रिंट के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा। प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको 3 डॉट पर क्लिक करना है। 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको सेव PDF पर क्लिक करना है। सेव PDF पर नीचे की ओर सेव कर देना है।